हेलो व्यूवर्स, अजवाइन यानी कैरम सीड्स हमारे घर के किचन में पाए जाने वाले मसालों में एक बहुत ही महत्वपूर्ण मसाला है जिसका प्रयोग हम साग, सब्ज़ी, पराठे आदि बनाने में करते हैं। पर आपको जानकर ये हैरानी होगी कि ये केवल एक मसाला ही नहीं है जो हमारी डिशेस को अरोमा देता है और उनका टेस्ट बढ़ाता है, बल्कि ये कई रोगों की अचूक दवा है, रामबाण इलाज है। तो आइए जानते हैं अजवाइन यानी कैरम सीड्स के कुछ हेल्थ बेनिफिट्स। दोस्तों, बदलते मौसम में जुकाम, सिर दर्द, खांसी किसे नहीं होता, पर अगर अजवाइन का सेवन किया जाए तो इनसे जल्दी मुक्ति पाई जा सकती है। कैसे? आइए जानते हैं। 1 चम्मच अजवाइन लीजिए, उसे एक रुमाल के बीचों बीच रखिए और उसे पोटली की तरह से बांध लीजिए। अगर आपको जुकाम है और सिर में दर्द हो रहा है तो इस पोटली को बार बार सूंघिए, जुकाम और सिर दर्द उड़न छू हो जाएगा। अगर आप खांसी से परेशान हैं तो क्या करना है? 1 चम्मच अजवाइन लीजिए, उसे 1 ग्लास पानी में बॉईल कीजिए। जब पानी आधा रह जाए तो गैस बंद कीजिए। अब इस मिश्रण को छान लीजिए और इस काढ़े को दिन में 2 बार पीजिए। आपकी खांसी 1-2 दिन में ख़त्म हो जाएगी। दोस्तों, अजवाइन हमारे डाइजेशन सिस्टम को भी बहुत ही इम्प्रूव करता है। अगर आपके पेट में दर्द है तो क्या करना है? आधा चम्मच अजवाइन लीजिए और 1 चुटकी काला नमक लीजिए। इन दोनों को अच्छे से मिक्स कीजिए और इसको गुनगुने पानी के साथ लीजिए। ठीक 5 मिनट में पेट का दर्द शांत हो जाएगा। आप अजवाइन को गुड़ के साथ भी खाएं तो भी पेट का दर्द रुक जाएगा। अगर आप कॉन्स्टिपेशन की समस्या से परेशान हैं, यानी आपको कब्ज़ है, तो क्या करना है? आधा चम्मच अजवाइन, 4 काली मिर्च, 4 तुलसी के पत्ते और 1 चुटकी काला नमक, इन सब को 1 कप पानी में उबाल लीजिए। जब पानी आधा रह जाए तो काढ़े को छान कर पी लीजिए। कॉन्स्टिपेशन की प्रॉब्लम ख़त्म हो जाएगी। अगर आपको एसिडिटी की प्रॉब्लम है, गैस बनती है, तो आधे चम्मच अजवाइन में 2 काली मिर्च का चूर्ण और 1 चुटकी खाने का सोडा मिलाकर पानी के साथ सेवन कीजिए। भोजन के बाद दोनों समय इसे लेने से कुछ दिनों में गैस बननी बिल्कुल बंद हो जाएगी। दोस्तों, अगर आप अर्टिकेरिया यानी शीत पित्त की समस्या से परेशान हैं तो अजवाइन को गुड़ में मिलाकर खाइए। शीत पित्त यानी अर्टिकेरिया से छुटकारा मिल जाएगा। किसी भी प्रकार का दर्द हो, चाहे वो दिल का दर्द हो, सिर का दर्द हो या फिर कान का दर्द हो, अजवाइन के प्रयोग से उसमें राहत पाई जा सकती है। कान के दर्द से राहत पाने के लिए अजवाइन का तेल कान में डालिए और अगर दिल और सिर दर्द है तो अजवाइन को गर्म पानी के साथ खाएं। दोस्तों, अजवाइन अर्थराइटिस या जोड़ों के दर्द के लिए भी काफ़ी हेल्पफुल है। आप अजवाइन के तेल से रोज़ अपने जोड़ों पर मालिश कीजिए। अर्थराइटिस की प्रॉब्लम जल्दी से उड़नछू हो जाएगी। अधिक शराब पी लेने से अगर किसी को उल्टियाँ आ रही हों तो उसे अजवाइन खिलाना बेहतर होगा। इससे उसको आराम मिलेगा और भूख भी अच्छे से लगेगी। अगर मुंह से दुर्गंध आ रही है या फिर मुंह में छाले हैं तो आप रात को खाना खाने के बाद एज अ माउथ फ्रेशनर अजवाइन का सेवन कीजिए। मुंह से दुर्गंध आना बंद हो जाएगी और छाले भी ठीक हो जाएंगे। दांत में दर्द हो रहा है तो अजवाइन को पानी में उबालिए, फिर इसी पानी से गरारे या कुल्ला कीजिए। दांत का दर्द एकदम शांत हो जाएगा। दोस्तों, अजवाइन एस्थमा के रोगियों के लिए भी बहुत हेल्पफुल है। अजवाइन और काली मिर्च के सेवन से दमा के रोगियों को काफ़ी राहत मिलती है। प्रेगनेंसी के दौरान महिलाओं को अजवाइन ज़रूर खानी चाहिए क्योंकि इससे न सिर्फ खून साफ रहता है बल्कि पूरे शरीर में रक्त का प्रवाह भी बना रहता है। अगर पेट में कीड़े हैं तो आधा चम्मच अजवाइन के चूर्ण को गोमूत्र के साथ सेवन करने से पेट के कीड़े मल के साथ निकल जाते हैं।
जिन लेडीज़ को ल्यूकोरिया है या श्वेत प्रदर रोग है, उनके लिए भी अजवाइन बहुत ही हेल्पफुल है। अजवाइन में जरा सा गन्ने का सिरका मिलाकर सेवन करने से ल्यूकोरिया से छुटकारा मिल जाता है। ये नुस्खा अगर 15 दिन तक करते हैं तो ल्यूकोरिया की समस्या से हमेशा के लिए छुटकारा मिल जाता है। किडनी स्टोन की बीमारी भी अजवाइन से ठीक हो सकती है। अगर इसको गुड़ के साथ सुबह शाम मिक्स करके खाया जाए तो ब्रोंकाइटिस में भी काफ़ी फ़ायदा होता है। तो ये थे अजवाइन के कुछ हेल्थ बेनिफिट्स। अगर आपको ये मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो आप लाइक के बटन पर क्लिक कीजिए और अधिक हेल्थ और ब्यूटी रिलेटेड होम रेमेडीज़ जानने के लिए मेरा चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलिए। धन्यवाद।